देखिए आज भारत एक अलग स्टेज पे चल रहा है। ये भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये वो भाई साहब भी कह रहे थे ना अभी के सबूत गिनने के आपने भी कहा था कि सबूत दे दो। सबूत आपको दिखाऊं मैं, सुनो भाई सबूत देखो। आज पाकिस्तान की आवाज नहीं निकलती भारत के खिलाफ, एक कंकड़ तक नहीं फेंकता। ये बहुत बड़ा सबूत है आप जैसे उन लोगों के लिए जो ये सवाल कर रहे हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत दे देने चाहिए थे। आज पाकिस्तान की हालत देख लो। अगर भारत का फ्लाइट अगर एयरप्लेन अगर वहां से निकल भी जाए ना तो वहां के लोग बाहर निकल जाते हैं कि हमारे ऊपर हमला हो गया। ये भारत का खौफ है। अभिनंदन को भूल गए आप? अभिनंदन को कैसे सर सम्मान से वापसी किया था,